स्टूडेंट, आज हम इंग्लिश में राइम्स पढ़ेंगे। ठीक है, हम राइम्स को पढ़ेंगे और आप लोग इसे मेरे साथ रिपीट करना। तो हमारे राइम्स का क्या नाम है? टू लिटिल पिगी बर्ड्स। ठीक है, अब हम बोल रहे हैं एक लाइन और आप साथ में बोलोगे। टू लिटिल पिगी बर्ड्स। Once again, two little dicky birds sat on a ball. One named Peter, the other named Paul. Fly away, Peter, fly away, Paul. Come back, Peter, come back, Paul. एक बार फिर से दोबारा आप लोग बोलिएगा। Two little dicky birds sat on a ball. One named Peter, the other named Paul. Fly away, Peter, fly away, Paul. Come back, Peter, come back, Paul. इस राइम्स को आप लर्न करोगे अच्छे से कैप्शन। इसके बाद एक वीडियो बनाना और मुझे सेंड करना ग्रुप में। ठीक है, जैसे हम बोले वैसे ही आप बोलोगे और लर्न करोगे। जैसे टू लिटिल पिगी बर्ड्स, आपकी बर्ड्स का क्या नाम है? टू लिटिल पिगी बर्ड्स। तो आप इसे पढ़ोगे और वीडियो बना के सेंड करोगे। देखो एक बार और हम पढ़ते हैं। टू लिटिल पिगी बर्ड्स सैट ऑन ए बॉल, वन नेम्ड पीटर, द अदर नेम्ड पॉल। फ्लाई अवे पीटर, फ्लाई अवे पॉल, कम बैक पीटर, कम बैक पॉल। ये राइम्स आप लर्न करिएगा और वीडियो मुझे सेंड करिएगा। थैंक यू।